So Javed and a passerby, they are untangling two pigeons who've gotten stuck. And we are riding the Suzuki V-Storm 650. Wow! Javed! इधर आना, पास आना, मेरे पास आना, पास आओ. Show me how badly it's stuck. अरे यार, आराम से आराम से. You need my help? हाँ हाँ, I know. ठीक है. ओ यार, ध्यान से. Ah, there it goes. यार ये ग्रीन नहीं हो रही है क्या? नहीं नहीं, हम ज्यादा पुण्य का काम कर रहे थे. अरे बहुत, ड्राइवर साहब बहुत अच्छा देखा आपने. इस बहाने थोड़ा पुण्य कमा लिया हम तीनों ने. वही तो, थोड़ा पुण्य ही कमा ले. चलो जावेद,